हेलो दोस्तों, ये मेन इंजन का एयर स्टार्टिंग वाल है, तो इसको ओवरऑल करना था। तो इसको लेके आए हैं वर्कशॉप में और इसको मैं डिसमेंटल कर दिया हूँ। ये पिस्टन है, उसका एयर स्टार्टिंग वाल का पिस्टन है और ये स्प्रिंग है और इसका ये ऊपर का कवर है और ये वाल्व स्पिंडल है। तो पहले वाल्व स्पिंडल जाता है, बाद में स्प्रिंग, बाद में उसके बाद पिस्टन डाल के वर्कशॉप करके उसको टेस्ट करते हैं। इसे ऊपर हवा से प्रेशर देते हैं, हवा का प्रेशर देख के देखते हैं ये ओपन क्लोज हो रहा है कि नहीं। तो देखा, एक बार ओपन हुआ, अभी क्लोज हुआ, मतलब सही है।